तो आज मैं आपको ब्रेक के बारे में बताना चाहूंगा, हमारी गाड़ी में ब्रेक की आवाज क्यों आती है। ये जैसे देख पा रहे हैं, अभी हमारा रूटर है, इसको हम बोलते हैं डिस्क। ये देख रहे हैं, इस पे आप लाइनिंग पड़ी हुई है और रस्टिंग जमी हुई है। ये हो गया पानी के कारण, जो रस्टिंग जमी है पानी के कारण जमी है, जिसके कारण हमारी ब्रेक आवाज करती है। और हमारी ब्रेक आवाज आने के 3 कारण ऐसे, जैसे हमारे ब्रेक पैड अगर खत्म पड़े हैं, अगर बिल्कुल खत्म हो गया तब ब्रेक आवाज करेगी। जैसे आप ये देख पा रहे हैं कि हमारे ब्रेक पैड बिल्कुल खत्म पड़ा है, ये भी इसके कारण है कि हमारे ब्रेक नॉइज करेगी। आप ये देख सकते हैं फ्रंट से भी ये निशान भी पड़े हुए हैं, देखिए। और दूसरा कारण ये है हमारा, जैसे हमने ब्रेक पैड हमने बाहर के पॉइंट, जो इसके अंदर का मेटल होता है वो मेटल बहुत हार्ड हो जाता है, जिसके कारण भी हमारे रूटर भी खराब होगा, ब्रेक नॉइज भी करेगा। और तीसरा कारण ये आप देख रहे हैं, जैसे पानी जमा हुआ है, रूटर पे लाइनिंग आ रखी है, रस्टिंग आ रखी है, ये भी हमारे ब्रेक नॉइज करने के बहुत बड़े कारण है। जिसके कारण ये होगा, हमारे जो ब्रेक लगाएंगे तो हमारे इसमें फ्रिक्शन नहीं बन पाएगा, जिसके कारण ये ब्रेक नॉइज करेगी और हमारी गाड़ी की ब्रेक नहीं लगेगी। अच्छा एडवाइस करूंगा कि आप अपनी ब्रेक हमेशा रेगुलर चेक करें। एजेंसी जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे अपनी ब्रेक हमेशा चेक करें। अगर ब्रेक में कुछ भी है, आपको लगता है कि अगर कोई भी टेक्नीशियन बोलता है कि हमारे ब्रेक चेंज होने वाले हैं, तो आप हमें चेंज करवाएं।